आप जिस सूफी के दरबार में मौजूद हैं उनको वैसे तो पूरी दुनिया में मटका पीर के नाम से जाना जाता है, लेकिन इनका असली नाम है हज़रत शेख अबू बकर तूसी हैदरी कलंदरी उर्फ मटके शाह। शेख अबू बकर आपका नाम है। तूस मुल्क ईरान के आप रहने वाले हैं। तकरीबन 776 साल पहले आप ईरान के कस्बा तूस से दिल्ली तशरीफ लाए थे। हैदरी कलंदरी आपका ख़ानदान है, यानी आप असल नस्ल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आल से हैं और पूरी दुनिया में आपको मटका पीर के नाम से मशहूरियत मिली। मटका पीर आपको इसलिए कहा जाता था क्योंकि जहां आज बाबा का ये मज़ार मौजूद है, यहाँ पूरब के जानिब से, यानी जहां आज प्रगति मैदान मौजूद है, वहां से यमुना नदी इस मिट्टी के टीले से टकरा के बहती थी और उस यमुना नदी के पानी को लेकर के मटकों में भरा जाता था और मटके के पानी के ऊपर मटका पीर बाबा अल्लाह का कलाम पढ़ करके जिस किसी को भी दिया करते थे उसको हर तरीके से फैज़ो करम पहुंचता था और कोई भी जादू हो, टोना हो, आसेब हो, किसी भी तरीके की समस्या हो, उसका समाधान हो जाया करता था। यानी कि अगर मुर्दे के ऊपर भी पानी छिड़क दिया जाए तो वह भी जिंदा उठता था। अल्लाह ने ऐसी आपको शिफा अता फरमाई थी। बाबा के ये चमत्कार जब पूरी दिल्ली में फैलने लगे और जन जन को इसका फायदा पहुंचने लगा तो उस जमाने में दिल्ली के ऊपर कुतुबुद्दीन ऐबक का राज था। ये बात है 1206 ईस्वी की। सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक को जब बाबा मटका पीर के चमत्कारों के बारे में पता चला तो उसने हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह से संपर्क करने की कोशिश करी, क्योंकि वो यह मानता था कि दिल्ली में कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह से बड़ा पीर उसकी नज़रों में कोई नहीं। लेकिन जब उसको हजरत मटके शाह बाबा के बारे में पता चला तो उसने बाबा को आजमाने की कोशिश की। बाबा को आजमाने के लिए उसने खास तौर पे लोहे के चने और मिट्टी के गोले गिफ्ट के तौर पे तैयार करवाए और 28 अक्टूबर 1206 ईस्वी के दिन वह बाबा की खानकाह में आपको आजमाने के लिए आया। बाबा को अपने दिव्य ज्ञान से इन सब चीज़ों का इल्म हो गया। बाबा ने उसको अपनी खानकाह में बैठाया और उसके ऊपर एक भरपूर नज़र डाली। भरपूर नज़र डालते ही उसके बचपन का तमाम वाक़यात बाबा की आंखों के सामने आ गए। बाबा ने उसको बताया कि कुतुबुद्दीन, आप काजी मुनीर साहब के साथ ईरान के कस्बा तूस में बचपन में तशरीफ लाए थे और उस समय आप एक बहुत छोटे बालक थे। आपको हमारे खानदान मुबारक में शिक्षा और दीक्षा मिली थी। जैसे ही इतनी बात बताई, बादशाह की याददाश्त लौट आई। वो जार कतार रोने लगा और बाबा से माफ़ी मांगने लगा। बाबा ने उसको माफ़ किया। बादशाह ने बताया कि आज आपके वालिद बुजुर्ग की दुआओं के ज़रिए से ही मैं आज दिल्ली का सुल्तान बना हूँ और आपके ख़ानदान के मुझ पर बहुत एहसान है। तो बाबा ने उससे कहा कि आप हमारे लिए क्या तोहफा लेकर के आए हैं। तो बादशाह शर्माने लगा, क्योंकि जब वो बादशाह बाबा के बारे में जान गया तो ये बाबा की शान में गुस्ताखी थी। लेकिन बाबा ने उसकी भी लाज रखी। बाबा ने कहा कि थाल पर से पर्दा हटाइए। आपने अल्लाह से दुआ करी, देखते देखते करिश्मा हुआ। जब थाल पे से पर्दा हटाया गया तो जो लोहे के चने थे वो असली भुने हुए चनों में तब्दील हो गए और जो मिट्टी के गोले थे वो गुड़ में तब्दील हो गए। बाबा ने पानी मंगवाया और गुड़ और चना लोगों में तकसीम करवाया और ऊपर से पानी पिलवाया। बादशाह चला गया। लेकिन तकरीबन 1 महीने के बाद बादशाह फिर आपके दर पे आया और उसने बताया, बाबा मुझे खून की उल्टियाँ हो रही हैं,
मैंने बहुत इलाज करवाया लेकिन फैज़ नहीं पहुंच रहा है। तो बाबा ने उसको अपने मटके का पानी दिया और उसको फरमाया कि इंशाअल्लाह ताला आप इस बीमारी की वजह से नहीं मरेंगे, लेकिन आपको जो आप पोलो का गेम खेलते हैं उससे बाज आना होगा। घोड़े पे चढ़ करके, घोड़े पे बैठ करके आप जो गेंद को मारने का गेम खेलते हैं उससे बाज आइए। और बादशाह की खून की उल्टियाँ तो ठीक हो गई, लेकिन तकरीबन 4 साल के बाद बाबा की भविष्यवाणी सही हुई और बादशाह घोड़े पे बैठा हुआ था, पोलो का गेम खेल रहा था और उस घोड़े पे से गिर के बादशाह की मृत्यु हो गई। तो तभी से आपका नाम मटका पीर के नाम से पूरी दुनिया में मशहूर हो गया। मटका पीर के यहाँ लोग अपनी खुशी से और या फिर किसी की मन्नत पूरी हो जाए तो लोग यहाँ पर मटका और मटके के साथ कम से कम 1.25 किलो भुने हुए चने, 1.25 किलो गुड़, 1.25 किलो चीनी, 1.25 किलो दूध, मटका, चादर, फूल, सिन्नी, अगरबत्ती वगैरह लेकर के यहाँ पर प्रसाद के रूप में, तबर्रुक के रूप में यहाँ पर लाते हैं, जिस पर फातिहा होती है और फातिहा होने के बाद आप लोगों की मन्नत उतर पाती है। इस तरीके का ट्रेडिशनली 776 साल से यहाँ पर लोग निभाते आ रहे हैं और हम लोग उनके लिए दुआ करते आ रहे हैं। मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप लोग भी दुनिया के किसी भी कोने से बाबा मटका पीर के यहाँ पर अपनी हाजिरी लगवाना चाहते हैं, अपनी दुआ करवाना चाहते हैं, अपनी प्रार्थना करना चाहते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिखे मेरे नंबर पे मेरे से संपर्क कर सकते हैं या ईमेल आईडी कर सकते हैं। शुक्रिया।